يا رب صل وسلم على حبيبك طه من قد علا. يا رب صل وسلم على حبيبك طه من قد علا. من قد علا. أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحزنون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسول ربنا بالحق والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب لواء الحمد والمقام المحمود سید عن المجدد والمصطفى الامجد وبالقاسم محمد. والصلاة والسلام على آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الدين عند الله الاسلام وما اختلف الذين اوتوا الكتاب من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فان الله سريع الحساب. صلوات من محمد وعلى اله. عزیزان محترم، قرآن مجید کی بہت ہی مشہور آیت شریفہ کی جس میں ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ خدا کے نزدیک دین صرف اسلام ہے، پسندیدہ دین نہیں، دین صرف اسلام ہے. اور اس کے آگے قرآن مجید ہم سے بیان کرتا ہے کہ وہ صاحبان کتاب کہ جنہوں نے علم آنے کے بعد اپنے شرارت کی بنیاد پہ آپس میں اختلاف پیدا کیا، اور جو لوگ آیات پروردگار کا انکار کریں گے بے شک خدا بہت جلد ان سے حساب لینے والا ہے. اس آیت شریفہ کے ضمن میں انشاءاللہ جس گفتگو کا آغاز آج سے ہو رہا ہے وہ انشاءاللہ مستقل ہوگی. اس کا عنوان ہے دینداری کی مختلف شکلیں، دینداری کی مختلف قسمیں، کائنڈس آف دینداری. عزیزان محترم، یہ دینداری ایک بہت اہم چیز ہے ہر اس انسان کے لیے کہ جس کا تعلق کسی بھی دین سے ہے، اور ایک فطرت انسانی یہ ہے کہ وہ سماج و معاشرے میں اپنے کو دیندار کہلانا پسند کرتا ہے. اس کی کوشش یہ ہے کہ جب بھی کہیں جائے، آئے، اٹھے، بیٹھے، بالخصوص جب دینی مذہبی کوئی تقریب ہو، مثلاً بلکہ یوں کہا جائے کہ وہ اپنے کو ایک جامع شخصیت بنانا چاہتا ہے. جامع شخصیت اس شخصیت کو کہتے ہیں جس میں سارے صفات پائے جائیں. یعنی جب پیسے والوں میں جائے تو کہا جائے کہ بڑا پیسے والا ہے، جب دین کے مسائل میں آئے تو کہا جائے بڑا دیندار ہے. یہ خاصیت، یہ خواہش ہر انسان کی ہے کہ اس کو دیندار کہا جائے. کیسا دین ہو، کون سا دین ہو، کہاں سے دین لیا، کتنے پرسنٹ دین پہ عمل کیا، کس اعتبار سے دین کو سمجھا، کتنا سمجھا، ان زحمتوں میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. صرف کہ بس کچھ بھی کر دے دین کے نام پہ، لوگ یہ کہیں کہ دیندار. البتہ مختلف موقعوں پہ بات ہو چکی ہے، اور بیچ میں صرف بعنوان مثال شاید یہ بات کہیں پہ آئے کہ ہر وہ کام کی جو دینداری کے نام پہ کیا جاتا ہے وہ دینداری نہیں ہے. حتیٰ کہ بعض اوقات مسائل میں بھی، ابھی ہمیں یاد ہے آج صبح ہی روزے کے مسائل میں تھا کہ اگر کوئی انسان روزے کی نیت نہ کرے، نیت نہ کرنے کا مفہوم یہی بتایا گیا ہے کہ اس کا ارادہ یہ ہو کہ لوگ روزے دار کہیں، تو اس کے اوپر قضا واجب ہے. بیچارہ دن بھر ویسے ہی تھا جیسے باقی روزے دار تھے، لیکن ارادے کی تبدیلی نے اس کو عبادت سے، دینداری سے نکال دیا. یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم دین کا کام کر رہے ہیں، دینداری کر رہے ہیں. اسلام یہ سمجھ رہا ہے کہ نہیں، یہ دینداری نہیں. تو ہر انسان کی خواہش،
और ये ख्वाहिश जहाँ है कि हम दीनदार कहलाएं, वहीं उससे ज़्यादा ख़तरनाक उसकी ये ख्वाहिश होती है कि दीन हमको हमारे एतबार से मिले, दीन हमको हमारे। इस चीज़ को इस आयत शरीफा ने बहुत वाज़े अल्फाज में क्लियर किया, अगर हम समझने की कोशिश करें। इन्ना दीना इंदल्लाहि इस्लाम, अल्लाह के नज़दीक दीन सिर्फ इस्लाम। हमने इस आयत शरीफा के इस आयत के तर्जुमे में इस्लाम को इस हैसियत से कि इस्लाम किसी दीन का नाम है, उससे हमारा टच हो जाएगा तो ये दीन हो जाएगा। इस्लाम दो तरह से यहाँ पे, एक इस्लाम नाम के उनवान से और एक इस्लाम यहाँ पे मानी के एतबार से। हम लोग तर्जुमा करते हैं कि किसी भी एतबार से, किसी तरीके से, किसी रास्ते से इस्लाम से हमारा टच हो जाएगा तो खुदा के नज़दीक इन्ना दीना इंदल्लाहि इस्लाम, अल्लाह के नज़दीक सिर्फ इस्लाम दीन है, लिहाजा हम इस्लाम में शरीक हो जाएंगे। नहीं, थोड़ा सा एक कदम और आगे बढ़े। इस्लाम के मानी क्या है? अल इस्लाम हुवा तस्लीम, मौला कायनात फरमाते हैं, पूरा मौला कायनात का कौल है, वो हमने आपके सामने बारह पेश किया, यकीनन बाज लोगों को याद भी होगा। इस्लाम फिलहाल अभी इसी एक लफ्ज़ से, अल इस्लाम हुवा तस्लीम, यानी इस्लाम अपने आप को खुदा के हवाले कर देना, अपने आप को वली खुदा के हवाले कर देना, अपने आप को विलायत परवरदिगार में दे देना, यानी इसका मतलब कि हमारे नफ्स पे हमारा कोई कंट्रोल ना रह जाए, जो भी कंट्रोल हो सिर्फ और सिर्फ खुदा और रसूल का, इमाम का, उसके वली का। इस्लाम ये है, इन दीना इंदल्लाह इस्लाम, अल्लाह के नज़दीक दीन सिर्फ इस्लाम है। इसका मतलब ये नहीं है कि इस्लाम के टच का नाम इस्लाम है, इसका मतलब ये है कि अपने आप को खुदा के हवाले कर दो तो मुसलमान हो, और जब मुसलमान हो गए तो ये इलाही दीन होगा। ये अगर थोड़ा सा तर्जुमे का फ़र्क हम महसूस करें तो शायद दीन की एक बदली हुई शक्ल नज़र आने लगे कि यहाँ पर इस्लाम मानी के एतबार से, ना कि इस्लाम इस नाम के एतबार से। और जब इस एतबार से इस्लाम होगा तो फिर सबका दीन एक होगा, सबका मज़हब एक होगा, सबका इस्लाम एक होगा। लेकिन हम ये देखते हैं कि आज अलग अलग नज़रिए हैं, अलग अलग बातें हैं, और सब दीन के नाम पे। हर आदमी कुछ भी करता है अपने को दीनदार समझता है, दीन से रिलेटेड कुछ भी करता है। हत्ता कि बाज़ लोग सिर्फ इस बुनियाद पे कि एक दीनदार घराने में पैदा हो गए, एक मुसलमान घराने में पैदा हो गए, अपने को दीनदार समझते हैं। हत्ता कि नमाज तक मुकम्मल नहीं पढ़ते हैं, अपने को दीनदार समझते हैं। कुछ भी कर लिया अपने को दीनदार। ऐसा नहीं दीनदारी का मसला कि एक कोई इंसान को सनद मिल गई, कोई सर्टिफिकेट मिल गया, और सर्टिफिकेट मिलने के बाद अब वो सर्टिफिकेट हमारे पास मौजूद है, उस सर्टिफिकेट को लेने के बाद कुछ भी करें वो डिग्री हमारे पास है। मसलन अगर मेडिकल साइंस पढ़ के डॉक्टर को MBBS का सर्टिफिकेट मिल जाए, अब चाहे वो मरीज़ों को इलाज करे, उनको सेहत बख्श दे, तब भी डॉक्टर है, और चाहे उससे मरीज मर जाए तब भी डॉक्टर है। इस्लाम ये सर्टिफिकेट नहीं है कि हम मुसलमान घर में पैदा हो गए तो अब दीन के मुताबिक काम करें तब भी हम मुसलमान हैं, दीन के खिलाफ काम करें तब भी। क्यों? इसलिए कि मुसलमान घर में पैदा हुए। दीनदारी इसका नाम नहीं। तो चूंकि इसको समझने में बड़ा मसला पेश आया, मुश्किलात पेश आई, लिहाजा अब दीनदारी की अलग अलग शक्लें निकलने लगी। हर आदमी अपने एतबार से एक काम करता है और समझता है कि ये दीनदारी। बिलखसूस आप देखें, बहरहाल बात जब है तो वो सारे गोशे खोल के सामने लाने पड़ेंगे। उमूमन हमने देखा है कि जो खास करके मालदार तबका है, जो बड़ा तबका है, वो ये चाहता है कि हम अपने एतबार से दीन पे अमल करें, और बिलखसूस वो ये चाहता है कि हम इस्लाम के नाम पे मसलन पैसा खर्च कर दें और उसके एवज़ में दीनदार कहे जाएं। अगर आपको याद हो तो किसी मौके पे हमने एक मिसाल दी थी, लिहाजा सिर्फ याद दिलाएंगे, उसके डिटेल में नहीं जाएंगे, कि अगर करबला के मौके पे सारे मालदार इमाम हुसैन से ये कहते कि मौला हम आ नहीं सकते, हमसे आप इतने पैसे ले लीजिए, इतना असलहा ले लीजिए, इतने घोड़े ले लीजिए, तो मैदान करबला में जो 72 थे ये भी नज़र नहीं होते। दीनदारी हमको चाहती है, हमारे माल को नहीं। वो माल बेचारे छोड़ के आए थे, अपना घर छोड़ के आए थे, सब कुछ छोड़ के आए थे, वो खुद आए थे जहाँ पे दीन ये चाहता है कि दीन पे अमल करने के लिए आप घर से निकलिए, वहाँ आप घर में बैठ के माल को भेज दीजिए तो ये दीनदारी नहीं होगी, बल्कि शायद बेदीनी हो, दीन के खिलाफ एक्टिविटी हो। लेकिन हमारा मिजाज इसकी तरफ बन जाता है।
और जब अमल भी करते हैं तो इस एतबार से अमल होता है कि हमको तकलीफ ना होने पाए, सहमत नहीं, वो काम नहीं, वो प्रॉब्लम है, मुश्किल है, कुछ झोलझाल पैदा करो, क्या कहते हैं, खांचा खूची कुछ करो, हाँ कंप्रोमाइज करो, ताकि वो दीन की शक्ल थोड़ा सा हमारे एतबार से पैदा हो, यानी दीन को अपने एतबार से इंसान मोड़ रहा है। तो जिसने दीनदारी की वो भी दीनदार, और जिसने नहीं की, अच्छा ये आज नई बात नहीं है, अगर आप तारीख उठा के देखें तो ये ऐसी नाइंसाफियां तारीख में बहुत ज़्यादा मिलेंगी। मसलन बहुत मशहूर शख्सियत है मोहसिन इस्लाम जनाब हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम, उनके फ़ज़ाइल यकीनन सबके लिए जमा ज़द हैं, सबके ज़बानों पे, रसूल की परवरिश, किफ़ालत, इस्लाम की तबलीग में हर कदम पे साथ देना, दावत ज़ुल-अशीरा के ऐलान में पुश्तपनाही साथ देना, अपनी औलाद को रसूल के ऊपर क़ुरबानी के लिए तैयार कर देना, और आज तक खून अबू तालिब खिदमत कर रहा है कि नहीं। खुद दीनदारी क्या चाहती है हमसे, इसके अलावा भी कुछ चाहिए दीनदारी के लिए, लेकिन जब तारीख ने इस इंसान को सर्टिफिकेट दिया तो कुफ्र का सर्टिफिकेट दिया, रसूल की परवरिश की, अपनी जान निछावर की, हर जगह रसूल के सामने सीना तान के खड़े रहे, हर जगह रसूल का साथ दिया, उनकी नस्ल ने साथ दिया, औलाद ने साथ दिया, सब कुछ लुटा दिया, मगर काफिर। इसी के मुकाबले में कितनी शख्सियतें आपको ऐसी मिल जाएंगी कि जिन्होंने दीन से कंप्रोमाइज़ करने की कोशिश की, दीन से माल लेने की कोशिश की, दीन को बर्बाद करने की कोशिश की, दीन को ख़त्म करने की कोशिश की, दीन को तोड़ने की कोशिश की, और जब तारीख ने उनको सर्टिफिकेट दिया कहे साहब बहुत बड़े दीनदार थे। ये तारीख में मौजूद है, हर आदमी देख सकता है, जो भी हिस्ट्री थोड़ी सी पढ़ता है वो जानता है कि इस तरह के दांव पेच, ऊंच नीच, जो भी आप लफ्ज़ दे दें, खांचा खूची क्या कहते हैं यहाँ की इस्तिलाह में, ये सब तारीख में मौजूद है इस तरह। अब आप बताइए कि क्या कोई इंसान जिसको दुनिया दीनदारी का सर्टिफिकेट दे दे वो दीनदार है? अगर दुनिया के देने पे इंसान दीनदार बन जाए, दुनिया का सर्टिफिकेट देने पे, तो उन सबको दीनदार मानी जिनको तारीख दीनदार कह रही है, और साथ में फिर नाउज बिल्ला जनाब अबू तालिब को अगर तारीख काफिर कह रही तो फिर मानिए। ऐसे बहुत सारे वाकयात हैं, उसमें भी आपका मजीद वक्त लेना नहीं चाहते। तो ये फोटो हमारी निगाह के सामने आ जाना चाहिए कि जो भी इंसान दीन के उनवान से, दीन के नाम पे दीनदार मशहूर है, जरूरी नहीं है कि दीनदार हो, और जो दीन के उनवान से बेदीन मशहूर है, जरूरी नहीं कि बेदीन ही हो। फिर इसके लिए हमको कोई एक मेयार, कोई पैमाना, कुछ तो चाहिए कि जिससे हम तौलें, तौल के बताएं, ये देखें कि वाकई दीनदार है कि नहीं, कुछ तो चाहिए हमें। अभी हमने जो बात आपके सामने पेश की थी कि हर जगह आप देखिए एक नई नज़र, एक नई फिक्र, और उसके बाद कोशिश ये कि दीनदार। जिस वक्त रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम को लेके आए, जब तक इस्लाम बउनवाने इस्लाम फैल रहा था, उस वक्त तक सिर्फ एक दीनदारी का मेयार था कि जो भी कलमा पढ़ ले दीनदार। लेकिन जैसे ही इस्लाम के फैलने में दूसरी चीज़ें शामिल होने लगीं, लोगों ने इस्लाम को फैलते हुए उसकी ताकत को देखा, इस्लाम के जीतती हुई जंगों को देखा, इस्लाम में आते हुए माल गनीमत को देखा, इस्लाम को हासिल करते हुए तख्तो ताज को देखा, तो अब लोग मसलहतन डर के, मजबूरी में, हालात को देखते हुए, लालच में इस्लाम कबूल करने लगे। यही वो जगह थी कि जहां से दीनदारी की किस्में बनना शुरू हो गई, यही से दीनदारी की किस्में बनना शुरू हो गई। वो बेचारे जो सच्चे पक्के वाकई हकीकी मुसलमान थे, वो इन दीनदारों की, जो झूठे दीनदार थे, जो माल के दीनदार थे, जो जाहो हशम के दीनदार थे, जो ओहदे के दीनदार थे, जो जवाहिर के दीनदार थे, इनकी दीनदारी की धूल के पीछे वो बेचारे छिप गए। अभी आपने पहले अश्ते में बहुत तफसील से सुना है, इसे इशारा करें कि साहब जब ये डुप्लीकेट दीनदार मार्केट में आए तो अबूजा जैसा ओरिजिनल दीनदार को सहबदर करना पड़ा। फर्क हुआ कि नहीं हुआ? तो अब जब कई
معیار سامنے آ گئے کہ صاحب یہ بھی دیندار یہ بھی دیندار, اب یہ کیسے ہوگی؟ واقعی دیندار کون ہے, حقیقی دیندار کون ہے, اصلی دیندار کون ہے؟ کیونکہ جب مارکیٹ میں کئی پروڈکٹس ہوتے ہیں تو پھر انسان دیکھتا ہے کہ اس میں سے اچھا کون ہے, ٹھوکتا ہو جاتا ہے. چار پیسے کا سامان بھی اگر انسان لینا ہوتا ہے تو دیکھتا ہے کہ کمپنی کس کی اچھی ہے, لائف کس کی زیادہ ہے, فائدہ کون پہنچائے گا, اس طرح ساری چیزیں دیکھتا ہے. نزاکتوں کو دیکھنے بعد تب فیصلہ کرتا ہے کہ اس کو ہمیں پرچیز کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے, لینا ہے کہ نہیں لینا ہے. لیکن جب مسئلہ دین کا آتا ہے تو یہ انسان ہے چھوڑو, جو ہو رہا ہے ہونے تو دیکھا جائے گا. کتنی تساہلی, کتنی انسان غیر ذمہ داری والا کام کر رہا ہے. یہ جو چار پیسے خرچ کر کے آپ سامان لے رہے ہیں, چاہے ہزار دو ہزار پانچ ہزار دس ہزار بیس ہزار لاکھ دو لاکھ جو بھی فرض کر لیجیے, اس کی ویلو کم ہے؟ اور زندگی کو صرف کر کے, زندگی کو خرچ کر کے جس دین کو لے رہے ہیں اس کی ویلو زیادہ, لیکن انسان کی نگاہ میں زندگی کو خرچ کر کے لیے ہوئے دین کی ویلو کم ہے, اس کی ویلو زیادہ ہے. اس میں بہت ٹھوکتا ہو جاتا ہے. حتیٰ کہ بعض لوگ تو جب سامان لینا ہوتا ہو, کوئی بری چیز بھی نہیں ہے, چار مال دیکھتے ہیں, چار کمپنیاں دیکھتے ہیں, چار دکانیں دیکھتے ہیں, لوگوں سے پوچھتے ہیں صاحب آپ نے فلاں پروڈکٹ لیا ہے, کام صحیح کر رہا ہے, کتنے دن سے لیا ہے, گارنٹی وغیرہ کیا ہے, سروس کیسی ہے کہ نہیں, آفٹر سیل سروس ہوئی ہے, وہ ساری چیزیں جو. لیکن جب دین کی بات آتی ہے, گھر میں بیٹھے بیٹھے بڑی آسانی سے بغیر کچھ کیے ہوئے بغیر کسی محنت و زحمت کے جو مل جائے وہی دین. ایک کپ چائے کے لیے انسان اتنی آسانی نہیں کرتا جتنی آسانی سے دین لے لیتا ہے. دین ہمارے ٹیبل پہ رکھی ہوئی ایک کپ چائے سے بھی سستا ہو گیا. دین پہچانے کیسے آدمی, کس طریقے سے انسان اس حقیقی دین کو لیتا کہ واقعی پکا اور سچا دیندار. ابھی ہم آپ کو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ایک ایک کر کے ساری قسموں کو پیش کریں گے, کس کس طریقے سے دین کو پیش کیا گیا اور کون کون سی دین کی قسمیں بنائی گئی. آج ایک بہت اہم پوائنٹ ہم کہنا چاہتے ہیں, تھوڑا سا اگر متوجہ رہیں گے تو شاید کلیئر بھی ہو جائے گا. بعض اوقات یہ فکر کی جاتی, سوچا جاتا ہے کہ مثلا اگر انسان صرف علم حاصل کر لے گا تو اس کو صحیح دین مل جائے گا, صرف علم کے حاصل کر لینے سے صحیح دین مل جائے گا. دیکھیں علم کا مسئلہ ایک الگ ہے. علم کی مثال ایک اسلحے کی جیسی ہے, ایک ذریعے کی جیسی ہے. بعض لوگوں کہنا یہ ہے کہ جب انسان نے ترقی حاصل کی, علم کو حاصل کیا, تو اس کے اندر اصلاح پیدا ہوئی, وہ آگے کی طرف گئے, ترقی ہو گئی اس کی. لیکن کہاں ترقی ہوئی؟ آپ دیکھیے 1400 سال پہلے جو لوگ جاہل تھے ان میں بھی جوا ایسے ہی ہوتا تھا, آج بھی جوا ایسے ہی, پڑھ لکھ کے بھی وہ بھی ڈرنک کرتے تھے, یہ بھی ڈرنک کرتے, وہ بھی جھوٹ بولتے تھے, یہ بھی جھوٹ بولتے, ہے کہ نہیں؟ وہ بھی سارے گناہ کرتے تھے, بے حجابی اور نہیں معلوم غیبت کرنا اور میوزک سننا اور ناچ اور گانا, اور ان کے حساب سے ان کے بھی کلب تھے, آج بھی ساری چیزیں. ہاں علم کی ترقی نے اتنا فرق ضرور پیدا کیا کہ کل جو چیز بڑی مشکلات سے مہیا ہوتی تھی آج ٹیکنالوجی کی بیس پہ ایک فون کال پہ آتی, تو علم نے گناہ کو روکا نہیں آسان کر دیا. کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ علم حاصل کرنے کے بعد انسان اتنی ترقی پہ پہنچ گیا ہے کہ انسان میں اصلاح ہو گئی, انسان آگے بڑھ گیا؟ معلوم یہ ہوا کہ علم ایک ذریعہ ہے کہ جو انسان کے لیے جس طریقے سے گناہ کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے ویسے ہی اچھائی ہو مددگار ثابت ہر اعتبار سے. تو اگر خالی خالی علم لے کے چلیں, ہم آپ کو بہت سامنے کی بات بتائیں, ایک چیز ہوتی ہے علم قرآن, ایک چیز ہوتی ہے حفظ قرآن, دونوں میں فرق ہے نا. اسی طریقے سے علم میں اور جو چیز ہم کو واقعی دیندار بناتی ہے اس کے درمیان بھی فرق ہے. یہ فرق انسان جب تک نہیں پیدا کرے گا اس وقت تک واقعی دیندار نہیں بن سکتا ہے. بہت مشہور شخصیتوں نے بھی اس میں اپنے اپنے نظریات پیش کیے ہیں. ہم آپ کے سامنے ایک نظریہ پیش کرتے ہیں. ویل ڈورانٹ کہتے ہیں کہ ہم مشینری کے اعتبار سے تو بہت ترقی کر گئے لیکن مقصد کے اعتبار سے ہم بہت فقیر. مشینری آپ دیکھیے, ہمارا ہر کام مشینری کے بیس پہ, یہ بھی مشینری وہ بھی مشینری یہ بھی وہ بھی, لیکن اسی انسان کو کہ جو چاروں طرف سے مشینریوں کے بیچ میں گھرا ہوا بیٹھا ہے, جو ہر اعتبار سے انسان
मशीनरी को यूज कर रहा है, इसका शाना हिला के पूछिए कि भाई तुम्हारी जिंदगी का मकसद क्या है। बताएगा ऐसा नहीं कि मकसद नहीं बताएगा, माल मकसद है, बेहतरीन फ्लैट मकसद है, बेहतरीन बंगला मकसद है, बेहतरीन गाड़ी मकसद है, बेहतरीन बैंक बैलेंस मकसद है, कोई पुख्ता मोहकम बड़ा पायदार मजबूत बाकी रहने वाला मकसद उसके पास नहीं मिलेगा आपको। इसका मतलब कि मशीनरी की तरक्की हुई है लेकिन मकसद की तरक्की नहीं हुई है। किसी ने बड़ा अच्छा जुमला कहा है कि इल्म ने हिटलर को तब्दील नहीं किया लेकिन हां तलवार को तब्दील करके एटम बम बना दिया। बल्कि हिटलर को हिटलर बनने में काफी हद तक इल्म का दखल है। अब ताइये मत सोचिए कि हम नाउज़ुबिल्लाह आपको इल्म के खिलाफ भड़का रहे हैं कि आप पढ़ना छोड़ दें, नहीं। हमारा कहने का मकसद यह है कि अगर इल्म सिर्फ इल्म है तो नुकसानदेह भी हो सकता है और फायदेमंद भी हो सकता है, और जब यह चांस है कि नुकसानदेह भी हो सकता है फायदेमंद भी हो सकता है, वहां पे हमको होशियार रहने की जरूरत है, बचने की जरूरत है। यह हमारी जिम्मेदारी उससे बचे। यहां पे हम एक जुमला कहेंगे कि देखिए इल्म, वो इंसान इल्म के मसले में आगे गुमराह होता है कि जो अपनी जिंदगी का मकसद इल्म बना लेता है। इल्म इंसान की जिंदगी का मकसद नहीं है, मकसद तक पहुंचने का जरिया है। हत्ता कि और आगे बढ़कर जुमला कहें कि हत्ता कि सिर्फ इल्म ही ऐसा नहीं है कि जो इंसान की जिंदगी के मकसद को तय करे, बल्कि इंसान की जिंदगी का मकसद कोई और तय करता है, पहुंचाता वहां तक इल्म। मकसद इलाही होता है, मकसद अहले बैत तय करते हैं, मकसद खुदा के भेजे हुए नुमाइंदे तय करते हैं, भी बात पासे करेंगे, लेकिन उस मकसद तक इंसान इल्म के जरिए पहुंचता है। ये इल्म है कि जिसको वहां तक पहुंचाता है। अब जिन लोगों ने अपनी जिंदगी का मकसद इल्म बना लिया है वो बेचारे परेशान हो जाते हैं। आज क्या हुआ, बहुत मशहूर वाकया है आपके सामने का है, जाकिर नायक ने यजीद को रहमतुल्ला कह दिया। दुनिया का बदतरीन शख्स कि जिसके जुल्म की मिसाल दुनिया में दी जाती है उसको भी कोई रहमतुल्ला कह सकता है, रज़ियल्लाह कह सकता है, लेकिन कहा कि नहीं कहा, क्यों कहा? किसी से पूछे था, स्कॉलर बहुत पढ़े लिखे, ठीक है पढ़े लिखे हैं तो क्या हुआ, पढ़ा लिखा इंसान का गुमराह नहीं हो सकता है? क्या इल्म इस बात की गारंटी है कि जो इंसान इल्म हासिल कर ले उसके लिए गुमराही नामुमकिन है? इल्म अलग है, इस्मत अलग है, मासूम गुमराह नहीं हो सकता है, आलिम गुमराह हो सकता है, इल्म इस बात की गारंटी नहीं है। बल्कि यही तो मुश्किल है कि जब जाहिल गुमराह होता है तो नुकसान कम पहुंचाता है, आलिम गुमराह होता है नुकसान ज्यादा पहुंचाता है। साइकिल का एक्सीडेंट हो तो हल्की सी खरोच होती है, थोड़ी मोटी चोट, लेकिन अगर बाइक का एक्सीडेंट हो और ज्यादा चोट लगेगी, जितनी स्पीड बढ़ती जाएगी उतना एक्सीडेंट ज्यादा नुकसान पहुंचाएगा। यही हुआ, ये इसके पास इल्म तो है लेकिन नाकिस इल्म है, यतीम इल्म है, लावारिस इल्म है, इस इल्म का वारिस नहीं है, इस इल्म का कोई जिम्मेदार नहीं है, कमी है इस इल्म के पीछे, नक्स पाया जा रहा है इस इल्म के पीछे। यही वजह है कि चूंकि आज के जमाने में सारी तरक्कियों को इस बात पे डिपेंड किया गया है कि हम किताबों से रिसर्च कर लें, इल्म हासिल कर लें, नए नए नतीजे हासिल कर लें, इसी का नाम तरक्की है। यही वजह है कि आज यूरोप अमेरिका की दुनिया जितना रिसर्च करके आगे बढ़ती जा रही है उसको अपनी तरक्की समझ रही है, और हम ये समझते हैं कि उसने उसकी तनज्जुली, तरक्की नहीं है वो। बल्कि अब और थोड़ा सा हम तकाबुल कर दें, कंपेयर कर दें, दो जगह, जहां एक वो जगह है जहां लावारिस इल्म है, दूसरी जगह है जहां वारिस इल्म है, एक वो जगह है जहां यतीम इल्म है, दूसरी वो जगह है जहां सरपरस्त है इल्म का। अमेरिका इतनी तरक्कियों के बावजूद भी आज तनज्जुली में है, क्यों? इसलिए कि उसके पास सिर्फ इल्म है, इल्म का कोई वारिस नहीं है, कोई कंट्रोलर नहीं। लेकिन इसी के मुकाबले में ईरान वो है कि जहां जब इल्मी तरक्की होती है तो उस वारिस के साथ होती है कि जहां हर हर कदम पे एक रोक है, एक टोक है। यही वजह है कि दुनिया के सारे मुल्क आइटम बम बना के खुश होते हैं, ईरान उसको ठोकर मार के खुश होता है। हमारी सियासत में आइटम बम है ही नहीं, हमारी स्कीम में, हमारी प्लानिंग में है ही नहीं आइटम बम। जब इंसान आइटम बम बनाता है तो घुटने टेकता है, जब नहीं बनाता है तो वो खुद दुनिया के लिए आइटम बम बन जाता है।
आज आप देखिए ईरान की ही तो शक्ल बनी हुई है, वो खुद दुनिया के लिए आइटम बम बना हुआ है, दुनिया परेशान उससे। तो मालूम यह हुआ कि इल्म, खाली इल्म काफी नहीं है। अब जब यह खाली इल्म काफी नहीं, तो इसके ऊपर क्या चाहिए? एक पहरा चाहिए, जिसको मानवीय पहरा कहते हैं। बस यहीं पे हमारी गुफ्तगू खत्म, इसलिए कि वक्त हमारा खत्म पे। एक मानवीय पहरा चाहिए। जब तक यह मानवीय पहरा नहीं होगा, उस वक्त तक इल्म बगैर कंट्रोल के होगा। वो गाड़ी होगा जिसके ब्रेक फेल हो। कोई गाड़ी हो, आप बहुत तेज चला रहे हैं, ब्रेक फेल है, कभी खतरा हो तो आप उसको रोक सकते हैं? नहीं रोक सकते। गलत जगह पे जा रही हो, रोक सकते हैं? नहीं रोक सकते आप। क्यों? इसलिए कि ब्रेक नहीं है, आप उसको रोक नहीं सकते हैं। आप कोई पाबंदी नहीं उस पर, कोई रुकावट नहीं। लिहाजा एक तरबियत, एक मानवी, यही जो चीज जो इल्म के साथ उसके ऊपर पहरा है, इसी को तरबियत। यही वजह है कि तालीम, खाली तालीम नाकिस है, बेकार है, हद तक नुकसानदेह है। लेकिन जब इसके साथ तरबियत आ जाए, तो तरबियत के साथ अब इल्म फायदेमंद भी है, अब इल्म कामिल भी है, अब इल्म इंसान को कमाल तक पहुंचाएगा। बस यही फर्क है कि जब इंसान दुनियावी इल्म हासिल करता है तो गुमराह हो जाता है, लेकिन जब अहले बैत के दर से इल्म को हासिल करता है तो गुमराह नहीं होता है, बल्कि मारफत परवरदिगार के खजानों को ले लिया करता है। खाली इल्म लेके इंसान बहक सकता है, इंसान मुश्किलात में पैदा हो सकता, मुश्किलात पैदा कर सकता है। इस इल्म के ऊपर एक पहरे की जरूरत है, और वो पहरा एक मोहकम, पुख्ता, मजबूत, बहुत ही हैवी फिक्र होनी चाहिए कि जो मजबूती से इल्म को अपने कंट्रोल में लिए रहे। जब तक वो फिक्र नहीं होगी, वो फिक्र अपने कंट्रोल में इस इल्म को नहीं लेगी, ये इल्म नुकसान भी पहुंचा सकता है, ये इल्म इंसान को गलत रास्ते भी ले आ सकता है। बहुत से ऐसे लोग थे, आप देखिए तारीख में बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं। तो अब ये इल्म मिल के ये जरिया बन जाएगा, रास्ता बन जाएगा उस मकसद तक पहुंचने के लिए जो इंसान की जिंदगी का। हमारी बहुत बड़ी मुश्किल और प्रॉब्लम यह है कि हम बाज़ औक़ात जो रास्ता होता है उसको मकसद समझ बैठते हैं, और चूंकि रास्ते को मकसद समझते हैं, लिहाजा फिर मकसद तक पहुंचने कोई सवाल ही नहीं। इंसान को ट्रेन बड़ी अच्छी लगी, कहा बस यहीं बैठना, हमको कहीं नहीं जाना, बैठा उसमें था कहीं जाने के लिए, लेकिन उस प्लेटफॉर्म पे नहीं उतरा, कहा हमको ये ट्रेन ही बहुत अच्छी लग रही है, बड़ी खूबसूरत है, ठंडी ठंडी हवा आ रही है, ये हर चीज़ बिकने को आ रही है, जब जो दिल चाहे ले लो। तो जाहिर सी बात है, इंसान जिंदगी भर ट्रेन में बैठा रहेगा, कभी मकसद तक नहीं पहुंच सकता। रुकता सिर्फ इल्म नहीं है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें कि जो हमारे लिए रास्ता है, हमने उनको मकसद बना लिया। हमारी जिंदगी का सिर्फ और सिर्फ एक मकसद है मारफत परवरदिगार, ये चीज़ याद रखें, सिर्फ और सिर्फ एक मकसद है। कुंतो कंजन मख्फिया है मेरे हबीब, हम छिपे हुए खजाना थे, जब हमने चाहा कि हम पहचाने जाएं तो हमने आपको पैदा किया। तो उस खुदा की मारफत तक पहुंचने का जरिया ज़ात रसूल, ज़ात रसूल तक पहुंचने का जरिया आई मैथा तक पहुंचने का जरिया वो चीज़ें जो आई मैथा से मंसूब है। तो ये हर वो चीज़ वो है कि जो हमारे लिए एक स्टेप है, इस स्टेप पे जाके हमको ये कोशिश करनी है कि आगे वाले स्टेप तक पहुंचे, ना कि वहां पे बैठ जाए। जो इंसान वहां पे बैठ जाए कभी कामयाब नहीं होगा। हमारे सामने ऐसे बहुत सारे मसाइल पेश आते हैं। हमने उमन रास्तों को पकड़ लिया, उसके बाद हम मकसद तक नहीं पहुंच पाते। और जब इंसान रास्तों को पकड़ लेता है, मकसद तक नहीं पहुंच पाता है, तो वो शक्ल से बहुत अच्छा दीनदार लगता है, वाकई में दीनदार नहीं होता। ये दीन के लिए, ये दीनदार जो हैं कि जो शक्ल से बहुत अच्छे दीनदार लगते हैं, वाकई में दीनदार नहीं होते हैं, ये सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है, क्योंकि इनके बहकावे में लोग जल्दी आते हैं। समझते ना, बहुत बड़े दीनदार, तो इसका मतलब नहीं कि इंसान दीनदार वाली शक्ल ना बनाए। जैसे वो इल्म वाली बात, इसका मतलब नहीं कि इंसान इल्म ना हासिल करे, नहीं हासिल करे, बगैर इल्म के कुछ है ही नहीं, बड़ी फजीलतें इल्म की। रसूल हदीस है कि जो भी इल्म दीन को हासिल करने के लिए कदम घर से निकलता है, मलाइका उसके पैर के नीचे अपने पलों को बिछा देते हैं। इतनी फजीलत है, ये फजीलत सिर्फ उस इरादे की है जो उसने इल्म दीन हासिल करने के लिए किया। अभी घर से निकल रहा है, अभी अपने क्लास में नहीं पहुंचा, अभी उसने इल्म नहीं हासिल किया, अभी कुछ नहीं किया, सिर्फ इरादा किया, तो ये फजीलत। लेकिन लावारिस मत छोड़े उस इल्म को,
जब इंसान लावारिस इल्म लेके आता है तो दीनदार जैसा तो होता है, दीनदार नहीं होता है। और फिर जब इंसान लावारिस इल्म लेके बगैर फिक्र के इल्म को लेके, बहुत बड़ी बात होती है ना, फलां साहब ने कहा, वो तो इस किताब से कहा, उस जगह से कहा, यहां से कहा, वहां से कहा, नहीं, जो भी चीज है उसके ऊपर एक फिल्टर है जिसका नाम है फिक्र, और तब उसके सारे दलाइल खुद ही इस इल्म में मौजूद है। लेकिन जब फिक्र सही होगी तो वो सारे दलाइल सामने दिखेंगे। मौलाए कायनात को सबके सामने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैदान तकदीर में, अपना वसी वली खलीफा मुअय्यन किया। 70 दिन नहीं गुजरे थे, वो सब के सब 120,000 लोग भूल गए। हुआ कि नहीं हुआ ऐसा? क्यों भूले? क्या कहिएगा, उनके पास इल्म नहीं था, जानते नहीं थे वो। मुश्किल है ना, कुछ तो मुश्किल है। क्या मुश्किल है वो? या तो अपने वजीफे और जिम्मेदारी को पहचानने वाली फिक्र नहीं थी, या गवाही को वाजिब समझने वाली फिक्र नहीं थी, या हक को बयान करने वाली फिक्र नहीं थी। कोई मुश्किल थी कि जो कोई बढ़ के आगे ना कह सका कि हमने सुना है कि रसूल ने अली को अपना खलीफा और वली और वसी मुअय्यन किया। 120,000 लोग क्यों चुप हैं? लिहाजा इल्म के ऊपर एक मजबूत ऐसा मानवी पहरा होना चाहिए कि जो उस इल्म को आगे बढ़ा सके। अगर ये मानवीय पहरा नहीं होगा तो इल्म एक जगह पे ठहर के रह जाएगा, और जब इल्म ठहर जाता है तो उसकी मिसाल वैसे ही जैसे गड्ढे में जमा हुआ पानी। जब पानी गड्ढे में जमा होता है तो फिर वो नुकसानदेह हो जाता है। तब ये दीनदारी की जो शक्ल हुई कि बाज़ देखने में दीनदार, बाज़ वाकई दीनदार, बाज़ दीनदार दिखते हैं, बस कोशिश करते हैं दीनदारी की। तो ये शक्लें जो दीनदारी की, इंशाल्लाह आने वाले दिनों में इस पर तफसील से हमारी गुफ्तगू होगी, लेकिन यही वो शक्लें हैं कि जो शक्लें आज के ज़माने में इंसान को ज़्यादा परेशान किए हुए हैं। इंसान कन्फ्यूज़ हो जाता है, ये भी दीनदार है, वो भी दीनदार है, ये सब कुछ करके दीनदार, वो कुछ नहीं करके दीनदार। अब दीनदारी क्या है? ये एक वाकई बड़ा मसला है, ख़ास करके हमारे जवानों के लिए। परेशान होते हैं, क्या करें, ये कह रहे हैं, वो कह रहे हैं, ये बात रख रहे हैं, वो बात रख रहे हैं। हम आखिर जाएं किस रास्ते पर जिसको हम दीनदारी कहें? इस्लाम एक, रसूल एक, कुरान एक, खुदा एक, सब कुछ एक, लेकिन जब आए तो अमल के मसले में बड़ी मुश्किल हो गई। ये करो वो ना करो, ये नजरिया वो नजरिया, ये फिक्र वो फिक्र। बहरहाल इस मसले को हल होना चाहिए कि हमें किस नजरिए को पकड़ना है और किस दलील की बुनियाद पे, किस दलील के बेस पर उस नजरिए को पकड़ना है। ऐसे नहीं कि मसलन अच्छा लग रहा दीन, इसलिए नहीं इंसान दीनदार है कि हमको ये अच्छा लगा। खूब ये अच्छा लगा तो ये हमारी पसंद का है। हमको वो दीन लेना है कि जो खुदा ने हुक्म, इन दीन इन दल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के नज़दीक दीन वही दीन है कि जो इस्लाम हो, और इस्लाम यानी अपने आप को खुदा के हवाले कर देना। अब वो रास्ता हमको अख्तियार करना पड़ेगा जहां पे अपने पूरे वजूद को हम खुदा के हवाले कर दें, फिर हमारी मर्जी ना चले कि हमारा इस टाइम ये दिल चाह रहा है कि नहीं चाह रहा है। जहां पे हमारी ये मर्जी चली कि हमारा दिल चाह रहा है, हमको पसंद है, हमको पसंद नहीं है, हमको अच्छा लगता है, हमको खराब लगता है, बस यही वो जगह पैदा होती कि जहां से दीनदारी के अलग अलग रास्ते पैदा होते। और बाज़ औक़ात तो दीनदारी यूं ही बस बास मसलहतों की बुनियाद पे, बास छोटी छोटी बातों की बुनियाद पे पूरे पूरे फिरके बन जाते हैं। बास औकात लोग बास मसलहतों की बुनियाद पे कुछ काम नहीं करते, बास मसलहतों की बुनियाद पे कोई चीज़ नहीं करते, लेकिन जो देखने वाले होते हैं वो समझते हैं कि नहीं साहब, जब इन्होंने नहीं किया तो यही दीन है। और बात यहाँ पर फिर उसी मेयार की आएगी कि अगर हम अपने सही मेयार को, सही रास्ते को पकड़ के चलेंगे तो किसी दूसरे के किए हुए पे, किसी दूसरे के देखे हुए पे नहीं, बल्कि हम ये देखेंगे कि हमारे अइमा क्या करते हैं, हमारे रसूल। आप देखें, सबसे बड़ी जो दलील हमारे पास होती है वो यही होती है दीन के मसले में कि हमारे हमेशा से होता आ रहा है, हमारे बाप दादा ने यही किया, अब कैसे आप कहते हैं गलत है, हमेशा से होता। हमने तो यही सुना है कि हमारे पास दीन मालूम करने जो दलील है वो कुरान है, हदीस है, अक्ल है, इजमा है, कि जिसकी बुनियाद पर हमारा मुस्तहिद इस्तिहाद करता है और फतवा हमको देता है। लेकिन जब वहाँ से यहाँ आए तो ये सुना कि सारी दलीलें एक तरफ और एक दलील एक तरफ, वो ये कि हमेशा से होता आया।
और जब बात इस दलील की बुनियाद पे होगी कि हमेशा से होता आया है, तब जाहिर सी बात अलग अलग कल्चर है, अलग अलग एरिया है, अलग अलग इलाका है, जहां जो होता आया वही दीनदारी है। फिर आप जिस एरिया में जाएंगे हर एरिया में नई दीनदारी मिलेगी। बॉम्बे में कुछ और होता आया, यहाँ की ये दीनदारी है। यूपी में कुछ और होता आया, वहाँ की वो दीनदारी है। बिहार में कुछ और होता आया, वहाँ की वो दीनदारी है। पंजाब का कुछ और माहौल है, वहाँ की वो दीनदारी है। यानी इसका मतलब कि हर एरिया का दीन अलग है। और है वाकई दीन में बहुत सी ऐसी चीज़ें कि जो हमारे यहाँ बनवान दीन मशहूर हैं, आप दूसरे मुल्कों में जाइए तो दीन के नाम से उन चीज़ों को जानते ही नहीं कि इसका और दीन का क्या ताल्लुक, लेकिन है हमारे यहाँ राइज। दीनदारी की शक्लें इसी बुनियाद पर बनती हैं कि हम किस एतबार से दीन को एक्सेप्ट कर रहे हैं, माहौल के एतबार से एक्सेप्ट कर रहे हैं, ख़ानदानी दीन को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि हमारे यहाँ होता आया है, समाजी दीन को एक्सेप्ट कर रहे हैं या इलाही दीन को एक्सेप्ट कर रहे हैं। और अगर हमारा दीन वाकई इलाही दीन है तो हमारे यहाँ कुछ भी होता आया हो, हमारा समाज कुछ करता हो, हमारा कल्चर कुछ मानता हो, ये सारी चीज़ें एक तरफ, हुक्म परवरदिगार एक तरफ। क्यों? इसलिए कि दीन इलाही दीन, और जब उस मियार को लेकर चलेंगे तो फिर हम वाकई दीन की तरफ बढ़ेंगे। तो आइए यहाँ पे अपनी गुफ्तगू समेट के नतीजा आपके हवाले करें। इंशाल्लाह आज की इस तमहीदी गुफ्तगू के बाद कल से हम आपके सामने इन किस्मों को और उनकी जो मसाइल हैं तारीख से या सामने एक एक करके आपके सामने पेश करेंगे। जब हमारी बात इस मकाम पे पहुंच गई कि खाली इल्म भी दीनदारी के लिए काफ़ी नहीं है, तो जब अब खाली इल्म भी दीनदारी के लिए काफ़ी नहीं है तो कल्चर यकीनन काफ़ी नहीं है, ख़ानदानी मसाइल यकीनन काफ़ी नहीं है, घर का कल्चर, घर के हालात यकीनन काफ़ी नहीं है, माहौल यकीनन काफ़ी। क्यों? इसलिए कि इल्म के आगे कुछ नहीं है। इल्म हमको हर चीज़ तक पहुँचा रहा है, और जब इल्म भी हो तो उसके ऊपर पहरा होना चाहिए एक मानवियत का, एक तरबियत का। यही वजह है खुदावंद मुताल ने खाली इल्म की बात नहीं की। सूरह जुमा में हमेशा हर हफ्ते सुनते हैं, और जो लोग क्लास में आते हैं उनके सामने डिटेल से गुफ्तगू हो चुकी है। इरशाद रब्बुल इज्जत हो रहा है, सूरह जुमा की दूसरी आयत है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, हुवल्लज़ी बअथ फिल उम्मीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमा। तिलावत कुरान मजीद की, वो आयात परवरदिगार की तिलावत, तज़किया और किताब व हिकमत की तालीम। जब तक इन सारी चीज़ों को इंसान जमा नहीं करेगा किसी नतीजे तक पहुंच नहीं सकता है। जिन लोगों ने बाकी चीज़ों को छोड़ दिया, सिर्फ तालीम ले ली, ये वो गुमराह भी हुए, परेशान भी हुए और दूसरों को गुमराह करने का सबब भी बने। लेकिन जिन लोगों ने मुकम्मल पैकेज को लिया है, तज़किया भी लिया, तालीम भी ली, आयात की तिलावत भी ली, वो यकीनन फिर इलाही इल्म है, इलाही दीन है और वाकई दीनदार। नतीजा ये हुआ कि उनका दीन वो दीन है कि जो अपने लिए भी काफ़ी और दूसरों के लिए भी एक नमूने अमल है। हमारा वक्त ख़त्म हो गया है, लिहाजा अपनी गुफ्तगू यहीं पर समेटते हैं। तो कम से कम आज हम ये तय करके उठें कि दीनदारी का मसला वो अहम मसला है कि जिसमें हमको कल्चर से किसी हद तक की खाली इल्म से भी कम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, बल्कि हमको ये देखना है कि वाकई दीनदारी की शक्ल क्या हो सकती है, उस पर हम अमल करें। और अगर नहीं होगी तो फिर वही किस्में कि जो आने वाली हैं उसी में से किसी ना किसी एक किस्में हम भी दिखा वो हम ना समझते हो अपने आप को। मसलन बाज़ औक़ात तारीख़ के कुछ ऐसे करेक्टर होते हैं कि जिनको सुनने के बाद और बोलने के बाद बड़ा मजाक उड़ाते हैं, लानत भेजते हैं, बुरा भला कहते हैं, लेकिन मुमकिन है कि शायद हमारा अमल हमको उनमें शामिल किए हुए हो। अगर अमल एक जैसा है, क्योंकि नाम का मसला इस्लाम में नहीं है, इस्लाम में अहम मसला किरदार का है, अगर हमारा किरदार उनके किरदार से टैली हो रहा है तो उन पे बाद में हंसें पहले अपने ऊपर हंसें, उन पे बाद में लानत भेजें पहले अपने ऊपर लानत भेजें। इसलिए किरदार, इंसान अच्छा बनता है किरदार से, बुरा बनता है किरदार से, दीनदार बनता है किरदार से, बेदीन बनता है किरदार से। तो किरदार कैरेक्टर बनाए, तो कैरेक्टर हमारा उन्हीं के जैसा, और उसके बाद लानत भी हो, मजाक भी हो, ये चीज़ काबिल जम नहीं है, ये चीज़ जमा नहीं हो सकती है। पहले हम अपने आप को उनसे अलग करें, फिर उन पर कुछ, जब हम उनके साथ खड़े हैं तो ये वैसे ही होगा कि जिस डाल पे बैठे हैं उसी को काट रहे हैं। लिहाजा उन मेयारों को समझने की कोशिश करें जो वाकई दीनदारी के मेयार हैं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। हाजिर
حاضران محفل السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کی تقریر سے ریلیٹڈ تین کوشچن ہیں. پہلا کوشچن جو آپ نے علم اور مقصد کے بارے میں کہا اس سے ریلیٹڈ ہے. ہم روز بروز دنیا میں الگ الگ طریقے سے علم حاصل کرتے ہیں, کوئی اسکول کے تھرو, کالج کے تھرو, ایکسپیرئنس کے تھرو. ان سب علموں کو جو ہمارا الٹیمیٹ مقصد ہے, الہی مقصد, اس سے کیسے جوڑا جائے؟ کیونکہ جو مقصد ہمارا ہوتا ہے وہ مسجد کا الگ ہوتا ہے, دنیا کا الگ ہوتا ہے, پر جو الٹیمیٹ مقصد ہے الہی مقصد. احسن, تم مقصد الگ نہیں ہے اور نہ ہی الگ تھا. یہ انگریزوں کی سیاست نے اس کو الگ کیا. ایسٹ انڈیا کمپنی کے آنے سے پہلے ہندوستان میں صرف مدرسہ ہوتا تھا, اسی میں دنیاوی علم بھی تھا, اسی میں دینی علم بھی تھا, مذہبی علم بھی تھا. یہ دنیاوی علم اگر انسان کا مقصد یہ ہے کہ ہم مثلا اتنا پڑھ لیں گے تو اتنا کمائیں گے, تو انسان کی بھول ہے. اس کا مقصد یہ علم کی توہین ہے. اتنی بڑی چیز کو اتنے چھوٹے سے مقصد کے لیے حاصل کر رہا ہے. علم اس لیے ہوتا ہے کہ انسان کو انسان بنائے معرفت خداوندی تک. کائنات کے جتنے علم بھی ہیں وہ انسان کی معرفت میں اضافہ کرتے ہیں. انگریزوں نے آنے کے بعد ایک جو بہت بڑے ایسے کام کیے کہ جو ہندوستان یا اسلام کے لیے نقصان دہ تھے, ان میں سے ایک بہت بڑا کام یہ تھا کہ مدرسے کو اسکول سے الگ کر دیا. چیز ایک ہی ہے, نام کا فرق ہے. اور جیسے لینگویج میں نام کا فرق ہے ویسے انہوں نے کام کا فرق کیا. مدرسے میں دینی تعلیم اور اسکول میں دنیاوی تعلیم. یہی وہ جگہ ہے کہ جہاں سے دنیاوی تعلیم کی بیچ پڑی. اسلام میں کوئی بھی تعلیم دنیاوی تعلیم نہیں ہے, ساری تعلیم دین کی تعلیم, سوائے اس کے کہ جہاں پہ گمراہی کی باعث ہو اور جہاں پہ انسان گمراہ ہو سکتا ہو, وہ الگ چیز ہے. مثلاً آپ کے حساب میوزک بھی ایک علم ہے, وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن جو نارملی جن علم کی ہم بات کرتے ہیں, میتھ, سائنس, یہ ساری چیزیں, کوئی بھی تعلیم دنیاوی تعلیم نہیں, ساری تعلیم دین کی تعلیم ہے. جب انسان کے اندر علم آئے گا, علم کے ذریعے سے اس کی شخصیت بنے گی, اس کی انسانیت میں اضافہ ہوگا, تو اب وہ دوسرے فائدے بھی پہنچائے گا. اگر ایک سائنٹسٹ علم دین کے ساتھ سائنس کو پڑھے تو اس کی معرفت میں ہماری بہ نسبت کہیں زیادہ اضافہ ہوگا. کیوں نہیں ہوتا ہے یہ؟ اس لیے کہ انگریزوں نے اس کو یتیم کر دیا. اس کا علم یتیم ہے, لاوارث اس کا علم, اور ایسا لاوارث ہے کہ کہیں بھی. یہی وجہ دیکھیے آپ روز نئے نئے جو ہے فیصلے آتے ہیں اور نئی نئی مشکلات کھڑی کرتے ہیں, نئے نئے مسائل پیدا ہوتے ہیں, ہے کہ نہیں؟ تو یہ مسائل وہیں سے پیدا ہوئے ہیں جہاں سے علم کو. لہٰذا ہماری جتنی بھی تعلیم ہے, جتنی بھی ایجوکیشن ہے, ساری ایجوکیشن کا مقصد معرفت پروردگار. یہ ہماری ناسمجھی ہے, ہماری کم فہمی ہے, ہماری کم عقلی ہے کہ ہم نے اس کو محدود کر دیا ہے اور بڑے مقصد کو چھوڑ کے ہم نے چھوٹا مقصد لے لیا ہے. یہ ساری چیزیں فرسٹ نمبر پہ ہمارا مقصد یہی ہے کہ اس کے ذریعے سے ہم اپنے اندر تبدیلی پیدا کریں. اب جب انسان کے پاس علم ہوتا ہے, انسان کے پاس کمال ہوتا ہے, تو اس کمال کو استعمال کر کے وہ مال بھی کما سکتا ہے, مشکل نہیں ہے. اس کو دو وقت کی روٹی کی ضرورت ہے. ایک انسان نے میڈیکل سائنس پڑھا اور ڈاکٹر بن گیا. خوب, ڈاکٹر اس لیے بنا ہے کہ مریضوں کی خدمت کرے. اب ظاہر سی بات ہے وہ اگر فری فری کی خدمت کرے گا تو پھر زندہ کیسے رہے گا؟ تو ٹھیک ہے, اس نے ایک فیس معین کر لی, ایک کچھ پیسے معین کر لیے, وہ بھی لیتا ہے, لیکن مقصد خدمت ہے. فرق کیا ہے کہ اگر خدمت اس کا مقصد ہوگا تو اگر کہیں پہ کم ہے, زیادہ ہے, آگے ہے, پیچھے, تب بھی علاج کرے گا. لیکن اگر مقصد خدمت نہیں ہے تو جتنا پیسہ اتنا علاج. بہت مشہور واقعہ کسی ڈاکٹر کا, کہ بہت ہی مشہور ڈاکٹر تھا, بہت ہی شاید پاکستان کا کیس ہے یہ, آپریشن وغیرہ میں, سرجری میں کافی ماہر تھا. تو اسی کے کلینک کے سامنے کسی کا, بلکہ شاید نرسنگ ہوم وغیرہ تھا, ایکسیڈنٹ ہو گیا اور لوگ اس آدمی کو لے کے آئے, اس کے یہاں رکھا کہ بھائی یہ ایکسیڈنٹ ہو گیا, آپ دیکھ لیں کچھ. کہا نہیں, پہلے پیمنٹ کو. کہا یہ لاوارث ہے, اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے, ہم لوگوں نے اتنی انسانیت کی کہ روڈ سے آپ کہاں لائیں, آپ اتنی انسانیت کریں اس کا علاج کر دیں. اس نے اس کو ہاتھ نہیں لگایا, وہ لوگ چھوڑ کے چلے گئے. بعد میں جب اس نے اس کا منہ کھولے دیکھا تو خود اس کا اپنا بیٹا تھا وہ. تو یہ وہ علم ہے کہ جو انسانیت کو چھوڑ کے مقصد کے بغیر ہے. اس کا مقصد پیسہ تھا نا. اگر مقصد جو ہے وہ چھوٹے ہوں, مادی ہوں, تو انسان پھر ایسے گڈھے میں گرتا ہے. لیکن اگر مقصد الہی ہو تو آج اس کا لڑکا اسی کے ہاتھوں قتل, یہ ایک طرح کا قتل اس کے ہاتھوں. خوب, ڈائریکٹ اس نے قتل نہیں کیا لیکن سبب وہی بنا ہے. آج اس کا بیٹا اس کے ہاتھوں قتل نہیں ہوتا. لہذا مقصد سب کا الگ نہیں, مقصد سب کا سیم. شکریہ. دوسرا سوال جو ہے کہ انسان اپنی فکر کو کیسے ڈیولپ کرے, بیدار کرے,
और इसमें टॉलरेंस यानी दूसरी चीज़ों को एक्सेप्ट करना, ये कितना बड़ा रोल प्ले करता है इस फिक्र को डेवलप करने में? ये एक तफसीली चीज़ है जो हम इंशाल्लाह आने वाली गुफ्तगू में है, लेकिन मेरा सवाल आ गया तो हम इसको किसी हद तक वाजे करें। देखें, फिक्र जो होती है वो कहीं लिखी हुई नहीं होती है। उसी तरीके से जैसे अइमे अतहार, अहले बैत अतहार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत होती है, तारीख के दामन से सीरत निकाली जाती है। तारीख समझ के इंसान सीरत को हासिल करता है। अगर तारीख के धोखे में रहेगा तो फिर वही जो एतराज़ात होते हैं कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने सुलह की, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जंग की, दोनों के मिजाज में फ़र्क है। लेकिन जब सीरत होती है तो सीरत फिर उसके अंदर एनालाइज करती है, तहलील कर इंसान एनालाइज करता है, तहलील करता है, तो उसमें से सीरत निकलती है। इसी तरीके से इंसान की फ़िक्र भी दर अहले बैत से मेंटेन होती है। अहले बैत अतहार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या फ़िक्र थी, मकसद क्या था, कहाँ जाना चाहते थे, लोगों को कहाँ ले जाना चाहते थे, वो हमारे लिए नमूना बनेगा, वो हमारे लिए रास्ता बनेगा कि हम अपनी फ़िक्र को वहाँ पर ले जाएँ। जहाँ तक एक्सेप्ट करने की बात है, जाहिर सी बात है वो चीज़ें कि जो हमारे लिए इसके मुनाफ़ी यानी रुकावट ना पैदा करें, हर उस चीज़ को हम एक्सेप्ट कर सकते हैं। इसे अरबी उसमें कहते हैं शरह सद, यानी इंसान का सीना कुशादा होना चाहिए, खुला हुआ होना चाहिए, रास्ता खुला होना चाहिए। लेकिन जहाँ मुश्किलात पैदा हो जाएंगी उनको हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं, यानी वो चीज़ की जो हमारे दीन के रास्ते में रुकावट ना बने, हर वो चीज़ एक्सेप्ट कर सकते हैं। लेकिन जहाँ कहीं से भी दीन में कोई तब्दीली पैदा हो रही है, दीन की शक्ल बदल रही है, तो उसको फिर हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं। मसलन इस हद तक इंसान खुले दिल का है कि इस्लाम ने कहा है कि अगर हमसाया तुम्हारा भूखा है तो उसको खाना देना तुम्हारी जिम्मेदारी है। हमसाया नहीं, पड़ोसी। ये नहीं कहा कि सुन्नी हो, शिया हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, कुछ नहीं, पड़ोसी के हक़ है। लेकिन दूसरी तरफ से वो चीज़ें कि जो दूसरे दीनों से, दूसरे मज़हबों से मखसूस है, उनको तुम कॉपी नहीं कर सकते हो। तो जो चीज़ हमारे दीन की शक्ल को बदल रही है उसको हम टच नहीं कर सकते, लेकिन जो नहीं बदल रही उसको हम एक्सेप्ट कर सकते हैं। अगर आखिरी सवाल जो है, मैं नहीं जानता आप इसका जवाब देना चाहेंगे ये नहीं, पर एक सवाल जो हमेशा दिमाग में आता है कि जब भी कहा जाता है कि दीनदारी की अलग अलग शक्लें जो बनी हैं उसमें हमेशा लोगों पे कहा जाता है, पर इससे रिलेटेड आलिम और जाकिर इनकी कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? क्योंकि आज इतने सालों में जो अलग अलग दीन की शक्लें बनी हैं, तरीके बने हैं, ये शायद अगर आलिम या जाकिर सही वक्त पर लोगों को रोक देते थे तो ये शायद नहीं बनती थी। तो हमारी तो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पर इनमें आलिम और जाकिर लोगों से मुराद सब हैं। लोगों से मुराद सब हैं, और हमारे ख्याल शायद आलिम और जाकिर की जिम्मेदारी ज़्यादा है, क्योंकि आम पब्लिक लेती वही है जो इस मेंबर से दिया जाता है। बाज़ औक़ात बाज़ चीज़ों को जब पेश किया जाता है तो लोग कहते हैं नई चीज़ कहाँ से लिया है, चीज़ नई नहीं है। अगर हमको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से कोई नई चीज़ मालूम होती है तो हम ये कहते हैं ना नई चीज़ है। नई उसे कहते हैं जो आज पैदा हुई हो, वो रसूल नहीं है। रसूल के जितने वाक़े हैं सब 1400 साल पुराने हैं, कोई वाक़ा नया नहीं है। ये नया कहना इस बात की दलील है कि हम इस मसले में जाहिल थे, आज वो जहालत हमारी टूटी है। तो चूंकि अब तक नहीं बताया गया इसलिए इसके लिए वो सामने नहीं था, क्लियर नहीं था। मसला यही है कि बाज़ औक़ात अब लोगों की क्या वजह होती है कि लोग नहीं बताना चाहते हैं या नहीं बताते हैं। एक वजह तो माकूल समझ में आती है, और उसके अलावा जो वजह है नहीं मालूम, लेकिन वो भी अगर हद से ज़्यादा हो जाए तो फिर वो भी नामाकूल हो जाती है। वो माकूल वजह क्या है कि हर चीज़ स्टैंडर्ड के हिसाब से दी जाती है। एक बच्चा जब स्कूल में पढ़ने जाता है तो जो ग्रेजुएशन का कोर्स होता है वो फर्स्ट में उसको नहीं दिया जाता है। फर्स्ट का कोर्स अलग होता है, फिर सेकंड का उससे अच्छा होता है, थर्ड का उससे हाई होता है, फोर्थ का उससे हाई होता है। लेकिन अगर यही बच्चा फर्स्ट का कोर्स पढ़ के इतना आदी हो जाए कि अब कहे कि हमको सेकंड का नहीं चाहिए, यही फर्स्ट का काफ़ी, ये नुकसानदेह। हमारे मेयार को हमेशा आगे बढ़ना चाहिए। उस आगे बढ़ने के लिए उधर से आलिम को डिलीवर करना भी चाहिए और इधर से हमको उसको लेने के लिए आमादा होना चाहिए। अगर हम सेकंड में जाके इस बात पे इतराज़ कर बैठे कि साहब हमने तो कुछ और पढ़ा था, आप कुछ और बता रहे, तो फिर हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो अगर इस हद तक बात रुकी है तो बात समझ में आती है।
लेकिन जो हालात हमारे कौम के हैं, चूँकि सवाल बड़ा अजीब आपने किया, लेकिन जवाब जो है वो देना पड़ेगा, वरना हम खुद उसी में शामिल हो जाएंगे। जो हालात हमारे कौम के हैं, 30-30 साल हो गए, 40-40 साल हो गए, कौम उसी जगह पे। इसका मतलब ये है कि या तो हमने लेना नहीं चाहा या किसी ने देना नहीं चाहा। गलती बहरहाल किसी ने, अभी कुछ ही दिन पहले यहाँ पे एक मसला था, किसी ने हमसे सवाल किया कि साहब अब तक तो किसी ने नहीं बताया, आप कैसे बता रहे। वो मसला ऐसा था कि जिसको प्रैक्टिकली हुए कम से कम 30 साल से ज़्यादा गुजर गए, तो हमने उनसे पूछा कि आप बताइए कि 30 साल तक जिन लोगों ने नहीं बताया उनकी गलती है या हम बता रहे हैं हमारी गलती है? हक हो या बातिल हो, कम से कम खबर तो आपको मिलनी चाहिए ना। और वाजे करने क्या मसला था, विलायत फ़कीह का मसला था। कसा आपसे पहले किसी ने विलायत फ़कीह का यहाँ पे जिक्र नहीं किया, आप क्यों कर रहे हैं? विलायत फ़कीह को प्रैक्टिकली हुए 30 साल से ज़्यादा हो गया। जब ईरान में गवर्नमेंट बनी है, विलायत फ़कीह वहीं पर एकदम सामने प्रैक्टिकली। ईरान से बॉम्बे की दूरी 4 घंटे की, और अल्हम्दुलिल्लाह सब जाते हैं ज़ियारत करने के लिए। 30 साल में विलायत फ़कीह वो 4 घंटे का सफ़र नहीं तय कर पाई, और सोचिए हम कितनी पीछे। फर्ज कर लेते हैं, अगरचे बहरहाल गलत है, फर्ज कर लेते हैं कि बिलफर्ज है भी गलत। इस्लाम में क्या आपने सिर्फ अच्छे करेक्टर्स को पढ़ा है, गलत करेक्टर को नहीं पढ़ा? यजीद को आप पढ़ सकते, विलायत फ़कीह नहीं पढ़ सकते? है कि नहीं? समझने की चीज़ है, गौर करने की चीज़ है। तो ये 30 साल में विलायत फ़कीह हम तक या हम विलायत फ़कीह तक क्यों नहीं पहुंचे? तो बाज़ औक़ात हम समझते हैं कि ये जो रुकावट होती है, जो बांध होती है पब्लिक, बांध होता है पब्लिक का, ये भी रुकावट बन जाता है कि साहब आप क्यों बता रहे हैं, किसी ने क्यों नहीं बताया था? खूब जिसने, आप उससे जाके पूछिए जिसने नहीं बताया था। गलती किसी की, सज़ा किसी को, ना बताने वाले की गलती है, बताने वाले की गलती नहीं है, गलती किसी और की, सज़ा किसी और को। तो जिसने बताया है उसका तो शुक्रिया अदा करना चाहिए, भाई अच्छी बात है, आज तक हमको नहीं मालूम था, आज आपने बताया, ठीक है हम रिसर्च करते हैं, देखते हैं क्या। अगर इंसान की हैसियत हो, रिसर्च में भी शर्त है, इंसान की हैसियत हो कि उस मसले पे रिसर्च कर सके, रिसर्च के लिए भी कुछ उलूम चाहिए, ऐसा नहीं कि हर आदमी जो भी जिसमें चाहे रिसर्च कर ले। हम रिसर्च करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, ठीक, लेकिन कम से कम एक खबर तो पहुँची आप तक। तो एक तरफ से अगर बताया नहीं जा रहा है तो बताने वालों की गलती है, और एक तरफ से अगर हम बांध बना रहे हैं तो वो गलती है। एक मुश्किल जो इसमें आती है, जब बात खुल रही तो बात में बात निकल रही है, वो ये कि बाज़ औक़ात जो है हम दीन को प्रोफेशनल बना लेते हैं, और ख़ास करके मेंबर हमारा प्रोफेशनल होता जा रहा है। जब मेंबर प्रोफेशनल होगा तो फिर इस तरह की मुश्किलात बहरहाल पेश आएंगी। अगर हमको ये तय करना है कि इस मेंबर से हमको इतने पैसे लेने हैं, तो आप लोग अक्सर ताजिर हैं, आपको मालूम है कि आपको ज़्यादा पैसा, ज़्यादा कीमत लेने के लिए माल की वो क्वालिटी देनी पड़ेगी जो आपकी पार्टी को पसंद हो। अगर पार्टी को पसंद नहीं है तो आपको पैसे नहीं मिलेंगे, है कि नहीं? अगर मेंबर प्रोफेशनल हो गया, मेंबर तिजारत की जगह बन गया, बिजनेस की जगह बन गया, तो फिर यहाँ पे बैठ के भी हम यही देखेंगे कि पार्टी को क्या पसंद है। फिर वो चीज़ें जिसमें आपको बड़ा सुकून मिले, आराम मिले, वाह वाह कहें और निकल जाएं, वो फिर आप मांगेंगे, वही हम देंगे। क्यों? इसलिए अगर वो नहीं देंगे तो फिर मुश्किल। बड़ी अजीब बात है, हमारे यहाँ हर चीज़ के शरायत हैं सिवाय मेंबर के। मुश्किलात है, मुश्किलात निकल रही। पेश नमाज होगा उसके लिए शरायत है, मौजिन तक के लिए शरायत है, अजान देने वाले तक के लिए शरायत है। सबसे लावारिस जो चीज़ हमारे यहाँ है वो मेंबर। कोई भी कहीं से भी कभी भी कैसेट बन के उठ जाता है, मेंबर बैठ के बोलने लगता है। अब इससे अच्छा आप सीडी प्लेयर रख लें, वो शायद मुनासिब हो, क्योंकि कम से कम वो एक हर्फ भी इधर उधर नहीं करेगा, लेकिन जब इंसान बोलेगा थोड़ा बहुत तो ऊँचा नीचा होगा ना। तो ये चीज़ें फिर मसाइल पैदा करती हैं, ये चीज़ें मुश्किलात। मेंबर वो जगह है कि जहाँ से भी सारी चीज़ें बनती हैं। मुसल्ला मजबूत होगा मेंबर से, आज़ादारी मजबूत होगी मेंबर से, कुरान की तिलावत, कुरान का इल्म मजबूत होगा मेंबर से, दीन मजबूत होगा मेंबर से, दुनिया व आखिरत बनेगी मेंबर से। मेंबर ही कमज़ोर तो बाकी क्या बनेगा? यानी हमने अपने दीन को ही ऐसे हालात हाथ में दे दिया है, इस्लाम उससे ले रहे हैं जिसके पास
कुछ नहीं है। यानी यूँ कहा जाए कि एक करोड़पति किसी फ़कीर के सामने कटोरा फैला लेके खड़ा हो जाए, अल्लाह के नाम पे 10-20 रुपए दे दो, वो बेचारा खुद नहीं रखता, आपको क्या देगा? और जब आप बहुत इसरार करेंगे तो जो होगा दे देगा उसके पास, तो उसके पास भी कटोरा ही होगा। नतीजा ये होगा सब मिलके भीख मांगेंगे, और जब सब मिलके भीख मांगेंगे किसी दूसरे के दर पे जाएंगे। यही वजह है कि आज दूसरे मजहब का कल्चर हमारे यहाँ छाता जा रहा है, क्योंकि ना बताने वाले को दीन मालूम ना सुनने वाले को दीन मालूम है, तो हम पनाह कहीं और ले रहे हैं। तो बहरहाल ये छोटी और बड़ी मिलके बहुत सारी ऐसी मुश्किलात हैं कि जिनकी वजह से इस तरह की परेशानियाँ पेश आती हैं। ये एक पूरा टॉपिक है, मौजू है, जिसको आपने एक सवाल की शक्ल में दिया है, लेकिन उनमें से जो बहुत हमको अहम लगी और फौरन जहन में आई वो हमने आपके सामने पेश कर दिया। लेकिन अभी भी ये चीज़ इतनी मुश्किल मौजूद, इसकी बहुत बड़ी मुश्किल है, लेकिन हल हो सकती है अगर हम लोग कंट्रोल करना चाहें तो। इंशाल्लाह अल्लाह हमें तौफीक दे। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।